एवरीवन, वेलकम बैक टू रिचार्ज मैनर। बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका है और बारिश में कुछ चटपटा तीखा मसालेदार खाने का बहुत मन करता है। जैसे ही बारिश शुरू होती है लगता है कुछ फटाफट से बना लिया जाए और खा लिया जाए। तो इसी के लिए मैं आज आपके लिए एक इंस्टेंट रेसिपी लेकर आई हूँ जो है भेलपूरी की। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हल्दीराम्स की ये इंस्टेंट भेलपूरी। इसके अंदर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, लाइक चटनी, पापड़ी और नमकीन और जो मुरमुरे होते हैं वो सारे इसी के अंदर इंक्लूड होते हैं। बट कुछ चीजें हम इसमें ऊपर से और ऐड करेंगे जिससे ये चटपटी और भी ज्यादा मजेदार बन जाएगी। और जो ये भेलपूरी है इसका जो वेट है ये है 200 ग्राम्स का और इसका प्राइस है 42 रुपीज और ये बेस्ट बिफोर 5 मंथ्स है फ्रॉम मैन्युफैक्चर। तो जो इसमें डेट पड़ी होगी उसके 5 मंथ्स के अंदर आप इसको यूज कर लीजिए। नहीं तो कई बार ऐसा नहीं कि खराब हो जाएगी, बट जो फ्राइड चीजें होती हैं जैसे पापड़ी वगैरह होती है उसका जो ऑयल वगैरह जिससे इसको फ्राई किया जाता है थोड़ी सी इसमें स्मेल आने लग जाती है। तो इसलिए आप इसको 5 महीने के अंदर यूज कर लीजिए। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं ये रेसिपी। तो भेल में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ पर खीरा, टमाटर, प्याज और हरी मिर्च को काट के रख लिया है। टमाटर और खीरे के सीड्स को रिमूव कर दिया है। यहाँ पर उबले आलू को मैंने लिया है, एक मीडियम साइज़ का, इसको भी काट कर ले लिया है स्क्वायर पीसेस में। और अब भेल का पैकेट खोलेंगे तो इसके अंदर आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें मिली हैं हमें। ये ऊपर से डालने के लिए पतला वाला सेव और ये मिक्सचर है चटनी का। इसके अंदर सारी चीज़ें ऐड होती हैं इसलिए हमें ऊपर से कोई भी मसाला या नमक मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये छोटी छोटी सी पापड़ी मिली होती है, इसमें मुरमुरे और नमकीन इसमें ऐड होता है पहले से ही। इसके ऊपर लिखा हुआ है कि इस चटनी को कैसे बनाना है। तो इसके अंदर लिखा है कि आप 50 ml पानी ले लीजिए और उसके अंदर इसको मिला लीजिए और 5 मिनट के लिए इसको रहने दीजिए। तो चलिए पहले चटनी बना लेते हैं। तो मैंने ये बाउल ले ली है और उसके अंदर मैं सबसे पहले ये पूरा पाउडर निकाल लूँगी, क्योंकि पूरी जो पैकेट है भेल का इसमें ये पूरा पैकेट लग जाएगा आपका चटनी का भी। तो 50 ml पानी में मैंने इसको घोल लिया है अच्छी तरीके से और इसको 5 मिनट के लिए हम साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। इसके बाद एक बड़ी बोल में हम सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम भेल का पैकेट इसमें खाली कर लेते हैं और ये जो सेव का पैकेट मिला है इसको भी खोल कर रख लेंगे साइड में। तो अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक एक करके सारी चीज़ें। जैसा कि आप देख रहे हो मैंने छोटे छोटे पीसेस में ये सब काट लिया है और सीड्स रिमूव कर दें वरना वो खाने में अच्छे नहीं लगते हो। टमाटर के सीड्स के साथ इसका रस भी आ जाता है तो ये थोड़ी ज़्यादा गीली सी होने लगती है स्टार्टिंग से ही। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से, आलू भी ऐड कर लेंगे। और जैसे कि आप देख रहे हो इसमें जो पापड़ी पड़ी हुई है वो बहुत ही छोटे छोटे साइज़ की है। आप चाहे तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं या फिर इसको हाथ से इस तरीके से आप तोड़ भी सकते हैं जिससे ये और छोटे से पीसेस में हो जाएगी। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद सब चीज़ें इसमें हम चटनी ऐड कर देंगे। ध्यान रहे पानी ज़्यादा नहीं लें वरना इसका टेस्ट फीका हो जाएगा और सारा मिक्सचर सॉगी हो जाएगा। अगर आप चाहें तो ऊपर से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत कुछ और बहुत ज़्यादा चटपटा करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, वरना कोई भी और मसाले की ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसमें मैं नींबू ज़रूर ऐड करूँगी क्योंकि थोड़ा सा चटपटा होना तो अच्छा लगता है। तो आधा नींबू मैंने इसमें निचोड़ दिया है और बस हमारी भेल तैयार है, एकदम झटपट बन गई है। अब इसको मैं सर्व कर लूँगी बोल में। तो ये जो एक पैकेट है यहाँ तो मैं बड़ी बोल ले रही हूँ, वरना 4 लोगों के लिए आराम से इसमें आप सर्व कर सकते हो एक पैकेट भेल में। तो ये इतना बच गया है और इसके ऊपर हम जो ये साथ में मिली हुई पतली वाली सेव है वो ऐड कर देंगे। हरे धनिया के पत्ते हो तो आप वो भी इसमें गार्निश कर सकते हैं, बहुत अच्छे लगेंगे देखने में। तो लीजिए तैयार हो गई है हमारी चटपटी इंस्टेंट भेल। और जब भी कभी खाने का मन हो फटाफट इसको बना सकते हैं, पैकेट ला के घर में रखे रहिए। कभी कोई आने वाला हो मेहमान तो भी आप इसको मंगा कर रख सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा सा स्नैक्स लगेगा आपने खुद तैयार किया है तुरंत ही। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरा चैनल। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक टेक केयर एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।